दोस्तों, सर्दियां शुरू होते ही नज़ला ज़ुकाम हर घर में दाखिल हो जाता है, लेकिन अगर वाकई चाहती हैं कि इस बार सर्दियों में बच्चे और बड़े बीमार ना पड़ें तो ये वीडियो आखिर तक ज़रूर देखें, क्योंकि आज मैं वो टोटके बताने वाली हूँ जिनसे मेरे घर में सर्दियों की बीमारियाँ तकरीबन ख़त्म हो चुकी हैं। इनसे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हासिल हुआ है, तो मैंने कहा आपसे भी शेयर करूँ। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, सर्दियां आ चुकी हैं और इस मौसम में नज़ला ज़ुकाम और खुश्क ज़ुकाम तकरीबन हर घर में किसी न किसी को हो जाता है। लेकिन आज मैं आप सबको ऐसे आसान और ज़ुमदा टोटके बताने वाली हूँ जो हर घर में आसानी से किए जा सकते हैं और इनसे फ़ायदा उठाया जाता है। शुरू करते हैं। सर्दी के मौसम में ठंडा पानी बिल्कुल बंद कर दें। रोज़ाना घूंट घूंट करके गर्म पानी पीने से ना सिर्फ ज़ुकाम कम होता है बल्कि गला भी आराम मिलता है। अजवाइन और कलौंजी की भाप लें। एक बर्तन में पानी गर्म करें, इसमें थोड़ी सी अजवाइन और कलौंजी डाल दें, फिर इसका भाप 5 मिनट चेहरे और नाक पर लें। ये टोटका नाक खोल देता है, सीना हल्का कर देता है और सर्दी को जड़ से ख़त्म करने में मदद देता है। हल्दी वाला दूध। रात सोने से पहले 1 गिलास गर्म दूध में आधा चम्मच हल्दी मिलाकर पिएं। पूरी रात गला गर्म रहता है और जिस्म की सोजिश कम होती है और बच्चे और बड़ों दोनों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। जिस्म पर तेल की मालिश किया करें। सर्दियों में पैरों और सर पे और पूरे जिस्म पे सरसों या जैतून के तेल की मालिश बहुत फ़ायदा देती है। खुश्की दूर होती है, सीना बंद नहीं होता और बुखार आने के इम्कानात भी कम हो जाते हैं। खुश्क ज़ुकाम के लिए शहद। अगर खुश्क ज़ुकाम हो जाता है और 1 चम्मच शहद और इसमें थोड़ा सा लहसुन मिलाकर रात को खाएं, इंशाल्लाह इसका असर बहुत तेज़ होता है और बहुत जल्दी आराम आता है। ये तमाम घरेलू आजमाए हुए नुस्खे हैं। अगर ज़्यादा बुखार हो, सांस में दुश्वारी हो या तबीयत ज़्यादा ख़राब हो तो डॉक्टर से मशवरा लाजमी करें। दोस्तों, अगर ये टोटके आपको पसंद आए हों तो वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। खुश रहें, सेहतमंद रहें। अल्लाह हम सब को अपनी हिफाजत में रखे। आमीन सुम्मा आमीन।